जामुन का पेड़ धूप से सूख रहा था और तेज धूप से आग लग जाती है। मोर पेड़ को बचाने की कोशिश करता है, पौधे पर बहुत सारा पानी डालता है और उसका ख्याल रखता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और फल लगते हैं। मोर फलों को खाता है पर पेड़ पर घोंसला बनाकर रहने लगता है और बहुत मेरे बेटे जो भी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेगा, मैं उसके घर में हमेशा बरकत रखूंगा। सारे अंडे देता है। फिर एक दिन उसी पटरी पर ट्रेन आ जाती है। मोर ट्रेन को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है और पेड़ टूटकर बिखर जाता है। घोंसले के साथ अंडे भी नीचे गिर जाते हैं। लेकिन अगले दिन उसी पेड़ से एक नया जामुन का पौधा उगाता है और बहुत सारे फल लगाते हैं।